Hi, welcome to this beautiful January 2023 afternoon. We are enjoying the winter and we thought कि आपको फिर अपने प्रोजेक्ट पे लेके आएं, which is called Pine Lodges. Pine Lodges जो है हमारा 1, 2 and 3 बेडरूम के शालेज हैं. You can see कंस्ट्रक्शन ज़बरदस्त तरीके से जारी है. रिटेनिंग वॉल्स बन रही हैं, जो स्ट्रक्चर्स हैं उनकी तो वाइट वॉश हो रहा है, इंटीरियर पे काम वगैरह हो रहा है, रोड नेटवर्क काफ़ी कुछ निकल चुका है. इवॉल्वमेंट तेज़ी से हो रही है. तो आई थॉट आपको एक तो ये दिखा देते हैं थोड़ा, उसके बाद आपको पेमेंट प्लान के ऊपर बता देते हैं. पाइन लॉजेस का पहले आपको साइजेस बता देता हूँ. 1140 स्क्वायर फुट से 2000 स्क्वायर फुट के साइजेस की यूनिट्स हैं. 1 से 3 बेडरूम, 6 मरला से 12 मरला के प्लॉट साइजेस हैं, विच इज़ अबाउट 160 स्क्वायर यार्ड्स टू 270 स्क्वायर यार्ड्स. प्राइसेस आर फ्रॉम 1.7 करोड़ गोइंग अप टू 3 करोड़. पेमेंट प्लान इज़ वेरी सिंपल. 6 मंथ्स का पेमेंट प्लान है, 3 हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है. 35% जो है बुकिंग है, 30% 3 महीने बाद है और 35% जो है वो पोजेशन पे. पाइन लॉजेस जो है हमारा प्रोजेक्ट वो पाइन सिटी फेज़ 1 के अंदर है. सो जितनी फैसिलिटीज़ पाइन सिटी प्रोवाइड कर रहा है वो हमारे बायर्स उसको यूज़ कर सकते हैं. फॉर एनी इंक्वायरीज, डिटेल्स और बुकिंग्स you can contact our contact numbers below or our social media platforms. We'll be very happy to help you and help you book the event.